थैंक यू। और ये फर्स्ट स्टॉल हमारा आ गया है। कॉपीराइट आ जाएगा गाने से। और ये हम एक्सप्रेस बड़ौदा अहमदाबाद एक्सप्रेस हाईवे पे निकल चुके हैं। मॉर्निंग में अभी 9:38 हुए। ऐसे देखो तो मेरी गाड़ी में दिखाई भी नहीं देगा अभी तो। अभी हमारा फर्स्ट स्टॉल चला गया है और ये हम चढ़ चुके हैं अहमदाबाद बड़ौदा एक्सप्रेसवे पे। और ये गाइस हम लोग एक्सप्रेसवे पर चढ़ चुके हैं। तो अभी यहाँ से 333 किलोमीटर्स उदयपुर बता रहा है। तो मिलते हैं आगे। गाइस अभी हमको 285 किलोमीटर्स और जाना है। 285 किलोमीटर्स और जाना है, जिसको 4 घंटे और 4.5 घंटे दिखा रहा है। सो ये हम पेट्रोल पंप पे खड़े हैं, इंडियन ऑयल पेट्रोल पंप पे। छोटा सा टी ब्रेक लिया है। तो मिलते हैं आगे, बने रहिए मेरे साथ।
गाइस देख सकते हो अभी 223 किलोमीटर चल चुकी है और बता रहा है 132 किलोमीटर्स लेफ्ट है। अभी और 2 घंटे दिखा रहा है हमको पहुंचने के लिए उदयपुर। इतना टाइम लगेगा। अभी भी 2 घंटे बता रहा है। देख सकते हो 2 घंटे बता रहा है अभी भी। और दोपहर के बजे हैं 2 बजने आए हैं, यानी 4 बजे तक हम लोग पहुंचेंगे उदयपुर। तो होटल का बुकिंग तो हो चुका है। मैंने एडवांस में बुकिंग कर दिया था, 1 रूम ही बुक किया था क्योंकि बच्चे हैं मेरे साथ, सो फैमिली लेके निकला हूँ मैं। तो मिलते आगे, ठीक है। यहाँ एक रिलायंस पेट्रोल पंप के आगे छोटा सा हॉल्ट लिया है फिलिंग करने के लिए। ओके गाइस, हम लोग पहुँच चुके हैं राजस्थान। ये हमारी सरहद आ चुकी है, देख सकते हो। गुजरात पुलिस की सरहद आ चुकी है और ये उदयपुर, और ये हमारा वेलकम हो रहा है, वेलकम टू राजस्थान। यहाँ पे हम लोग एंट्री लेंगे। ओके, मिलते हैं। पहुंच गए हम।
ओके गाइस, तो आज का हमारा ये स्टे है। सी दिस, फर्स्ट ऑफ ऑल जिन में दिखाता हूँ, दिस वन लाइक दिस। आज का हमारा स्टे कुछ ऐसा है। और कुछ बेड ऐसा है, सामान हमारा यहाँ रख दिया है, यहाँ पे है, यहाँ पे मेरा बैग। बेड कुछ ऐसा है, देखो बढ़िया सा। ये हमारे कुंवर खेलने में लगे हैं एंड शी इज माई डॉटर लेटर ऑन। एंड ऐसा कुछ व्यू है। मेरी गाड़ी यहाँ पे पड़ी है, अभी रखी है। रिच राइट नाउ, यू जस्ट रिच राइट नाउ। और क्या सीन है, वाह क्या सीन है, एकदम बढ़िया सा सीन है। मुझे लगता है ये अरावली हिल्स है और हम उदयपुर पहुंच चुके हैं। और कुछ ऐसा है हमारा सीटिंग एरिया। ये बिजी हो गए अपने गेम में। ओके, सो आज ये है हमारा स्टे। ओके गाइस, मिलते हैं थोड़ी देर बाद फ्रेश हो। अरे गाइस, कुछ ऐसे बारिश हो रही है। हम लोग आए हैं घूमने के लिए, लेकिन यहाँ आके बारिश हम साथ लेके आए लगता है। और ये सामने के हिल माउंटेन्स भी नहीं दिख रहे हैं, बिजली कड़क रही है और पूरी गाड़ी भीग गई है। नाइस, बहुत अच्छी बारिश है यहाँ पे राजस्थान में। वाओ, और ये देखो गाइस, रेनबो आ गया है। अजब नज़ारे। अभी बारिश बंद हो गई है, लेकिन देखो ज़रा, वाओ एकदम बढ़िया नज़ारा। रेनबो आ गया है पूरा, केवू लागे जो